जिस पंखे के नीचे आप रोज बैठते हो वो फैक्ट्री में कैसे बनता है, ये जानकर आप हैरान रह जाओगे। एक साधारण सा फैन बनाने के लिए पीछे चलती है पूरी एक मशीन की दुनिया। सबसे पहले फैन के ब्लेड्स एल्यूमिनियम शीट से कटिंग मशीन पर तैयार होते हैं, फिर एक हाई स्पीड प्रेस उन्हें परफेक्ट शेप देता है। इसके बाद आते हैं फैन का असली दिल, मोटर के कॉइल्स। कॉपर वायर को 3000 आरपीएम की मशीन इतनी तेजी से लपेटाती है कि चिंगारियां तक निकल सकती है। ब्लेड्स और मोटर को जोड़कर फैन का पूरा बॉडी बनाया जाता है। फिर ये जाता है एक बैलेंस टेस्टिंग मशीन में, जो चेक करती है कि फैन चलने पर हिलेगा नहीं। और सबसे मजेदार फैक्ट, एक बड़ी फैक्ट्री दिन में 20,000 से ज्यादा फैंस बना सकती है, वो भी ऑलमोस्ट पूरी तरह ऑटोमेटिक मशीन से। ऐसे ही फैक्ट्री सीक्रेट्स और वायरल फैक्ट्स के लिए फॉलो कर दो स्पेस।